हेलो, गुड मॉर्निंग गाइस। आशा करती हूँ आप सब बढ़िया होंगे। आपके यहाँ भी मस्त बारिश हो रही होगी क्योंकि यहाँ तो बहुत ज़्यादा ही ठंडा हो चुका है 2 दिन की बारिश से। बट क्या कर सकते हैं, ड्यूटी तो जाना ही पड़ेगा। तो मैं निकल चुकी हूँ घर से। आज आई हूँ मैं एक स्कूल में। आज है कृमि दिवस, तो यहाँ पे हम देने आए हैं एल्बेंडाज़ोल। उसके बाद पहुँचे हम नेक्स्ट स्कूल में। यहाँ भी हमें दवाइयाँ डिस्ट्रीब्यूट करनी थी। यहाँ के बच्चों को हमने दवाइयाँ खुद अपने हाथों से ही खिलाई। तो आज के व्लॉग में इतना ही। कंटिन्यू करती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में।